So if anyone is having the doubt in the chapter capacitance, I hope that yesterday you people must have revised it. Here I am giving the list of the formulae, the summary of the chapter, that on which topic we have to discuss, which topic we will be going to discuss, and a numerical on that. Okay. So I am giving you the list of the formulae of the chapter Q equal to CV. General equation number 2 is capacitance of a spherical conductor. Capacitance of a spherical conductor is 4 pi epsilon naught k into r. The meaning of the K is a dielectric constant. And R is the radius of conductor. Number 3 is parallel plate capacitor. This is C equal to Ka epsilon naught upon V. This is with the dielectric. In full space. Fifth, parallel plate capacitor. With no dielectric. This is C naught equal to A epsilon naught upon D. Clear? Then after you said parallel plate capacitor. With partial dielectric. So this is C equal to A epsilon naught upon V minus P plus P upon V. See? Then after energy is stored in capacitor. U equal to half C V square. This is half Q square upon C or half Q. Clear? Then after energy density of capacitor. So energy density is a small u, 1 upon 2 epsilon naught into E square, sorry. Then commutation of capacitor. In series
parallel. So these are the total 8 formulae on which you have to discuss. Once you go through all, this is Q equal to CE general equation. Its SI unit is farad. This is the capacitance of a spherical conductor. And one more equation is there. C equal to KC naught. C naught is air capacitance. K is dielectric constant as mentioned here. तो सी क्या हो जाएगी मीडियम कैपेसिटेंस वंस यू गो थ्रू सो दैट आई कैन गिव अ स्मॉल क्वेश्चन बेस्ड ऑन छोटे छोटे क्वेश्चन से शुरुआत करूंगा मैं ऑल ऑफ यू हैव रिवाइज दिस चैप्टर और नॉट Tell me the thing. This is parallel plate capacitor with a partial dielectric. Partial यानी कि छोटे से स्पेस में. T is the thickness of the dielectric. This is energy stored in capacitor. This is energy density. This is the combination of the capacitor in series and in parallel. Got it? सर टी तो डिस्टेंस ही ना सर ठीक है यस सर ठीक है मैं एक छोटा सा क्वेश्चन लेके चलता हूं एनसीईआरटी का एक क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर है 2.29 इसको मैंने पिछले टाइम पे थ्योरी में किया था इन्होंने कहा स्फेरिकल कैपेसिटर है वन इज दिस हियर इट इज गिवन द नेगेटिव चार्ज इट्स रेडियस इज गिवन आर It is surrounded with another sphere. Which is having a positive charge. See? This charge is given Q, so this is minus Q. Its radius is R2. This is known as a spherical capacitor.
आपसे कहा जाता है इसका कैपेसिटेंस कैलकुलेट करो। तो कैसे करेंगे कैलकुलेट? देखो कैपेसिटेंस कैलकुलेट करने के लिए जो फॉर्मूला है ना, सी इक्वल टू क्यू अपॉन वी। दिस इज क्वेश्चन नंबर एनसीईआरटी, पेज नंबर है 9। तो व्हेन यू हैव टू कैलकुलेट द कैपेसिटेंस, इट मींस यू हैव टू कैलकुलेट द पोटेंशियल। सो डू वन थिंग, कैलकुलेट द पोटेंशियल एट सम पॉइंट ऑन द इनर एट पॉइंट। तो पोटेंशियल एट पॉइंट ए, here you can see that this is the potential, यहाँ पे दो पोटेंशियल होंगे, एक इसका अपना होगा, अब ये नेगेटिव है तो 1 over 4 pi epsilon naught q over r q, एक इसकी वजह से इक्विपोटेंशियल सरफेस बनी होगी 1 over 4 pi epsilon naught q upon r q, ये ठीक है, got it? अगर मैं इस पॉइंट पर पोटेंशियल निकालता हूं, याद करें हमने कुछ दिन पहले जो स्पाइरल शेल की प्रॉपर्टीज पर डिस्कस कर रहे थे, कंसेंट्रिक शेल्स लगाए थे, तो उसमें मैंने आपको बताया था कि शेल के अंदर पूरे में पोटेंशियल कांस्टेंट रहेगा, तो इस पॉइंट पर दो पोटेंशियल मिलेंगे, एक पोटेंशियल इस छोटे वाले स्फीयर का अपना और दूसरा इस वाले का, गॉट इट? तो मैंने दोनों सही नॉन कंडक्टिंग है ना? हां जी सही नॉन कंडक्टिंग है ना? हाँ जी, एलसीएम ले लीजिए R1 R2। अब V की वैल्यू कैलकुलेट हो गई, तो जब V कैलकुलेट हो गया तो कैपेसिटेंस कैलकुलेट हो गया। सो कैपेसिटेंस इस कंडीशन में, ये वाला पार्ट ग्राउंडेड है, ध्यान रखिएगा, इन्होंने डायग्राम में दिया नहीं है, होना चाहिए। V की वैल्यू पुट कर दीजिए, Q से Q कैंसिल हो जाएगा, तो C इक्वल टू 4 पाई एप्सिलॉन नॉट R1 R2 अपॉन R2 माइनस। फवाज बात समझ में आई? सोनी? यस सर। अच्छा, मानसी? यस सर। सूर्यांश? विक्रम? यस सर। प्रज्ञा? यस सर। यस सर। फैज? यस सर। आयुष? विक्रम? हर्षिता? क्लियर? यस सर। अब इसी प्रदेश में छोटा सा क्वेश्चन देता हूँ, एनसीईआरटी से लिए क्वेश्चन नंबर आ जाएगा 2.2। ये कहते हैं द शो दैट द फोर्स ऑन द ईच प्लेट, आई एम मेंशनिंग द क्वेश्चन, शो दैट द फोर्स ऑन ईच प्लेट ऑफ ए पीपीसी, शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया मैंने, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर इज इक्वल टू, इट्स इक्वल टू 1/2 q। कोशिश करके देखें, सही क्वेश्चन है ना? ये क्वेश्चन है बेटा, एनसीईआरटी में क्वेश्चन नंबर 2.28 पेज नंबर 9। शो दैट the force on the each plate of the PPC is equal to 1/2 qe, and explain
reason for one of them. देखो आपको अपनी बुक का वन टू लास्ट सारा क्वेश्चन आना चाहिए, आपको सारे डेरिवेशन, सारे थ्योरी, सारे यूनिट मालूम होने चाहिए। आपने टारगेट लेकर चलना है, घर में हो, माना मैंने कि हाँ पीरियड बहुत सारे हैं, लेकिन फिर भी क्लासेस आपने अटेंड करनी है, लेकिन फिर भी सर मान कर चलिए आपने मिनिमम कह रहा हूं मैं, ये मत कहना कि मैंने आपको अंडर एस्टिमेट किया 60 मार्क्स के लिए। ये केवल तब हो सकता है नंबर वन जब आप अपनी बुक का एक एक पॉइंट जानते हो लिखा क्या है, आपको कैलकुलम पूरा मालूम है। आप स्किप करते हुए चलोगे, छोड़ते हुए चलोगे तो काम नहीं चलेगा। ठीक, आप देखिए कंटिन्यूएशन में अपन काम करते हुए चलना है। अभी इसमें जो क्वेश्चन आएंगे पोटेंशियल वाले, मैं सर वो भी डिस्कस करूंगा, क्योंकि अभी 12th बी में एक पीरियड और है मेरा, ठीक है, सेवेंथ पीरियड 12th बी वाले, उसमें अपना इस चैप्टर का थ्योरेटिकल डाउट जो भी कोई है वो डिस्कस कर लेंगे। क्लियर? अब देखो इसे करने के लिए क्या करेंगे, कोई छोटा सा तरीका बता रहा हूं मैं। आपने अभी थोड़ी देर पहले लिखा पोटेंशियल एनर्जी ऑफ द डाई ऑफ द सिस्टम इज दिस, ये ले लीजिए, ये ले लीजिए, ये पोटेंशियल एनर्जी का ना मतलब वर्क डन होता है। मान लीजिए कि दैट यू आर हैविंग अ ब्रेक। अब जरा गौर से सोचो कि एक प्लेट पॉजिटिव है, एक प्लेट नेगेटिव है। मान लीजिए थोड़ी देर के लिए इनके बीच में डिस्टेंस x है, ठीक है, मैं d मानता हूं, मैंने d नहीं लिया है, क्यों नहीं लिया है अभी बताऊंगा। मैंने मान लिया इनके बीच में डिस्टेंस x है, अगर डिस्टेंस x हो गया, ठीक, अब ये प्लेट है, एक पे पॉजिटिव एक पे नेगेटिव, इनका अट्रैक्शन लगेगा, अगर मैं इसको फ्री कर दूं तो डेफिनेटली ये प्लेट यहां आ जाएगी। कितना डिस्प्लेसमेंट ले गई dx, किस फोर्स में, इस इलेक्ट्रिक फोर्स में। वर्क डन की इक्वेशन क्या लिखोगे, dw इक्वल टू f इनटू dx। मैंने d क्यों नहीं लिया देवांशी, क्योंकि अगर मैं dx को x को भी d लिख देता तो यहां पे dv हो जाता, तो आप कंफ्यूज रहते कि d है क्या है, गॉट इट। अब इस dw को देखो, यस सर, dw मैंने आपसे कहा टोटल वर्क डन की इक्वेशन क्या थी मेरे बच्चों, टोटल वर्क डन की इक्वेशन थी u इक्वल टू 1 अपॉन 2 qb। तो अगर मैं चेंज इन वर्क डन की इक्वेशन बनाऊंगा तो dw इक्वल टू 1 अपॉन 2 q इनटू dq होगा। अच्छा ठीक है ना, अब ये वर्क डन आ गया फोर्स की टर्म में, ये वर्क डन आ गया चार्ज और पोटेंशियल की टर्म में, वर्क डन तो वर्क डन है, सो f इनटू dx it must be equal to 1 upon 2 qb। So f equal to 1 upon 2 q dv upon dx, याद कीजिए dv upon dx e होता है, here इसको हम gradient of potential, strength of electric field, so f equal to 1 upon 2 you can see ये जो है ये कैपिटल क्यू है सर, क्योंकि इक्वेशन में कैपिटल क्यू है, डिमांड में, तो मान लीजिए कैपिटल क्यू, सो दिस इज क्यू, दिस इज क्यू, दिस इज क्यू, सो दिस इज आल्सो कैपिटल क्यू। अभी कहते हैं व्हाट इज द ओरिजिन ऑफ 1 upon 2, जरा गौर से देखिएगा, अगर कहीं पे चार्ज, देखो इलेक्ट्रिक फील्ड की जो जनरल इक्वेशन होती है ना बच्चों, वो f equal to qb होती है, है ना, f equal to qb, ये किसके लिए होती है, ये पॉइंट चार्ज के लिए होती है, उस पॉइंट चार्ज की जिसकी फील्ड दोनों तरफ चारों तरफ ऊपर नीचे दाएं बाएं ऑल द टाइम। आप जब बात करते हो इलेक्ट्रिक फील्ड बिटवीन द प्लेट्स, तो यहां तो e है, यहां पर e की वैल्यू क्या होगी, s की, यानी कि फील्ड क्या हो गया, हाफ हो गया, इधर का फील्ड तो क्या हुआ, चला गया, तो
तो ई क्या हो गया, अगर मैं इसकी एवरेज वैल्यू लूं, एवरेज वैल्यू ऑफ ई, तो दिस इज जीरो प्लस ई अपॉन टू, या फिर आप कह दीजिए बिकॉज ओनली हाफ ऑफ द फील्ड इज रेसिडिंग ऑन द वन साइड, दैट्स व्हाई दिस इज ई बाय टू. तो इसीलिए फॉर्मूला जो था 1 अपॉन 2 क्यू ई, यहां पर हो गया 1 अपॉन 2 क्यू, 1 अपॉन क्यू, सॉरी एफ इक्वल टू क्यू 1 अपॉन 2. Am I clear in my words? इतनी बात समझ में आ गई? दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड डिस्कस मेनी टाइम्स इन द एग्जाम्स. अब बच्चों लोगों को इसमें हमेशा परेशानी आती है, फोर्स कैसे कैलकुलेट करें. इज दिस क्लियर? तो इस फॉर्मूले को याद रखते चले, डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ये फॉर्मूला डायरेक्ट यूज होगा. जनरल इक्वेशन ऑफ द फोर्स इज इक्वल टू क्यू, लेकिन कैपेसिटर की प्लेट के बीच में यही फॉर्मूला क्या रहता है, 1 अपॉन 2 क्यू ई. ये ठीक है? इज दिस क्लियर? यू विश टू राइट इट डाउन? यस सर. प्लीज नोट डाउन. The continuation today, this is my 6th year. So please copy it. और साहब के साथ में क्लास का समर्थन कीजिए. फैज, फवाज, हर्षिता, मानसी, विद्या, प्रतीक, सोनी, सूर्यांश. यस सर. सबको समझ में आ रहा है बेटा? सर इसका रीजन यही तो होगा क्योंकि मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड आधी हो जाएगी इस वजह से, या फिर दूसरी साइड में इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है तो बाकी बची फील्ड केवल इधर रह गई, तो इसलिए जीरो प्लस ई अपॉन टू, तो इसीलिए ई अपॉन. क्लियर? यस सर. यस सर. यस सर. बहुत बढ़िया, शाबाश, जीते हो मेरे बच्चे, खूब तरक्की करो, मम्मी पापा का नाम रोशन करो, है ना. जिन लोगों ने नीट की तैयारी करनी है, जीरो अटेम्प्ट में नीट को, जो लोग मेन की तैयारी करते हैं, एडवांस की तैयारी करते हैं, उनका जीरो अटेम्प्ट में एडवांस मेहनत करते हो. और जहां जरूरत पड़े सब्जेक्ट में ना, सर फिजिक्स में आपके साथ में मैं खड़ा हुआ मिलूंगा, ईच एंड एवरी वन. कुछ भी समझ में नहीं आया फोटो खींच के भेज दो. व्हाट इट, इसका जो टेरर या जो डर हुआ करता है ना, उस डर को निकाल. May I go for the another one? All of you have noted down? Question number 2.27. Same page. It is said a 4 microfarad capacitor is charged with 200 volt supply. C1 is 4 microfarad is a charge to a 200 volt supply. Then it is disconnected from the supply and connected to. देखो कभी भी ये कहा जाए ना, when capacitor is disconnected from the source. Then charge of it become constant.
ठीक, तो चार्ज कॉन्स्टेंट हो जाएगा। अभी कहते हैं इट इज डिसकनेक्टेड फ्रॉम द सप्लाई एंड कनेक्टेड टू अनदर अनचार्ज, यानी कि V इक्वल टू जीरो है और कैपेसिटेंस कितने दे रखी है 2 माइक्रो। क्लियर? कहते हैं हाउ मच एनर्जी इज लॉस्ट इन द फॉर्म ऑफ द हीट, तो कितनी एनर्जी का लॉस हुआ। तो डू वन थिंग, कैलकुलेट टोटल इनिशियल एनर्जी ऑफ फर्स्ट कैपेसिटर वॉल्यूम, फर्स्ट कैपेसिटर बिफोर द कनेक्शन, so U1 equal to 1 upon 2 C1 V1 square. This is 1 upon 2, the value of the C1 is 4 into 10 to the power minus 6. V1 is square, so this is 200 into 200. This is 2 2 4, 2 8. This is 8, 1 0, 2 0, 3 0, 4 0, yahan pe laga diya 10 to the power minus 2. This is initial. Now when second capacitor is connected, when uncharged capacitor is connected to first one, then common potential, बात समझ में? क्योंकि जब आपने अनचार्ज को चार्ज के साथ कनेक्ट कर दिया तो कॉमन पोटेंशियल ऑफ द सिस्टम बनेगा, और V इक्वल टू होता है टोटल Q1 प्लस Q2 अपॉन C1 प्लस C2, यानी के C1 V1 प्लस C2 V2 अपॉन C1 प्लस C2। अब C1 is how much? 4 into 10 to the power minus 6. V1 is 400 plus Z2. 0 है, सबको 0 है. C1 plus C2, जरा गौर से देखो, this is 2, this is 4. मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ 6 into 10 to the power minus 6. अब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये तो 0 हट गया. ये minus 6 से minus 6 कैंसिल हो जाएगा. ठीक, आप लिख सकते हो, चलो मैं लिख देता हूँ 4 into 10 to the power minus 6 into 400 upon 6 into 10 to the power. ये cancel हो गया. This is 2, this is 3. ठीक, got it? Clear? 800 upon 3. What do you mean by the 800 upon 3? So common potential आ गया 800 upon 3. So the value of the V is 800 upon 3. Is this clear? आप कहते हैं कि नई एनर्जी निकालो जब दोनों कैपेसिटर कनेक्ट हो गए, तो क्या लिखेंगे? टोटल फाइनल एनर्जी, तो U इक्वल टू, U फाइनल कर दी जाएगी, U को कर दीजिए 1 अपॉन 2 C1 V स्क्वायर प्लस 1 अपॉन 2 C2 V स्क्वायर। इनिशियल में केवल एक ही कैपेसिटर था और दूसरा क्योंकि अनचार्ज था, तो अगर मैं उसकी एनर्जी यहाँ पे लिखता भी तो वो जीरो रहती, तो कोई फायदा नहीं। लेकिन अब दोनों में थोड़ा थोड़ा पोटेंशियल है, इसमें से 1 अपॉन 2 C1 कॉमन ले लिया मैंने, ब्रैकेट में रह गया C1 प्लस C2, और यहाँ से V स्क्वायर भी कॉमन ले लिया। दिस इज 1 अपॉन 2 C1 प्लस C2 डायरेक्ट लिख रहा हूँ 6 into 10 to the power minus 6 V स्क्वायर 800 अपॉन 3 into 800 अपॉन 3 हो जाएगा। दिस इज 2, दिस इज कैंसिल, दिस इज हाउ मच 64000 अपॉन 3 इनटू 10 टू द पावर माइनस 6। तो ये तो यहां से हटा लिया मैंने, तो दिस इज 64 अपॉन 3। इज दिस क्लियर? गॉट इट? कुछ गड़बड़ हो गई? यस।
अगर इसे मैं डिवाइड करूंगा तो ये तो बहुत ज्यादा आ रहा है, क्या है ना? Yes, कहीं पे कैलकुलेशन में एरर हुआ, जब चेक करो 4 × 10⁻⁶, एक तो ये गड़बड़ करी, जरा गौर से देखें, यहाँ पे मैंने लिख दिया 400 जबकि द वोल्टेज इज गिवन 200, दिस इज 200, सो दिस बिकम्स 400 ओनली, this is 160000, ठीक, so this is 16, ठीक, अब 16 को अगर मैं divide करूँगा 3 से, आप देखो जरा गौर से, initial energy ये थी, this is your final energy, ठीक है, got it? तो lost energy कितनी होगी? 16/3 someone please tell me, 5.3, क्यों भाई? 5.32 करीब है. The lost energy is U1 minus U1. 8 × 10⁻², minus 5.3 × 10⁻³. So this is around 2.7 × 10⁻². Is this clear to all? Is this clear? Any doubt? Anyone? If you wish to write down, please write down this. अगर note करना है, बहुत बढ़िया questions चल रहे हैं, NCERT की exercise है, additional वाली. So first of all, what we did, we calculated the total initial energy. So this was the energy stored in the first capacitor. And when you say that this capacitor is connected to uncharged, so this is a charged one, this is uncharged, so energy will be flowing from here to there, high to low. अब तब तक जाएगी जब तक दोनों का potential same नहीं हो जाए. इस potential का नाम अभी भी हम रखते हैं common potential. देवांशी, बात समझ में आ रही है? Yes sir. Sir, इसमें loss क्या हुआ, मतलब वो तो transfer हुई ना energy? फिर से बोलो बेटा. Sir, इसमें transfer हुई ना energy? अच्छा, initial कितनी है, जरा चेक करो. 8 × 10⁻². अच्छा, फाइनल कितनी आ रही है? हाउ मच इज द फाइनल? फाइनल इज 5.3 × 10⁻². इज दिस इक्वल टू द इनिशियल वन? नो सर. सो देयर इज समथिंग डिफरेंट. तो सर, ये एनर्जी हीट में कन्वर्ट हो गई या किस में? बेसिकली प्राइमरी लॉस होता है वो हीट होता है. प्राइमरी लॉस इज हीट. और हीट जब बहुत ज्यादा हो जाती है तो ये चमकने लगता है, गर्म पड़ जाता है. आपने देखा होगा, एक वायर लीजिए, उस वायर में ना हल्का सा करंट फ्लो कीजिए, हल्का सा गर्म पड़ेगा, देर तक करंट फ्लो करते रहो, वायर रेड हॉट हो जाएगा. पहला प्राइमरी लॉस विजिबल, पहला प्राइमरी लॉस होता है हीट, इंफ्रारेड कहते हैं इसको. और उसके बाद में वो क्या होता है ना, विजिबल रेडिएशन में चला जाता है. इज दिस क्लियर? इज दिस क्लियर? एनी डाउट? आपकी वॉइस क्लियर नहीं आई, फिर से बता दीजिए सर. मैंने कहा फर्स्ट लॉस इज हीट एनर्जी. यस सर. पहला लॉस जो होता है हीट होता है, और जब टेम्परेचर बहुत बढ़ जाता है तो वो विजिबल भी देने लगता है. जैसे एग्जांपल के तौर पर आप एक आयरन के पीस को गर्म कीजिए तो पहले वो केवल गर्म पड़ा हुआ दिखाई देगा, लगातार हीट देते रहोगे तो रेड हॉट हो जाएगा, उसके अंदर से निकलने वाला रेडिएशन भी दिखाई देने लगेगा. क्लियर? तो फर्स्ट लॉस इज हीट, और हीट का मतलब होता है, हीट मींस इंफ्रारेड वेव्स.
आजकल ये जो थर्मामीटर चल रहे हैं, ये तो एक तो थर्मामीटर वो होता है जो हम मुंह में लगाते हैं, एक डिजिटल वाला हो गया, एक हो गया जो फोरहेड के सामने रख देते हैं या आपकी रिस्ट के पास में रखते हैं और टेम्परेचर कैलकुलेट करते हैं, वो सर इंफ्रारेड वाला है ना। नाइट विजन कैमरा जो होते हैं ना, वो सारे के सारे इंफ्रारेड वाले होते हैं। Is this clear? And then tomorrow again you discuss those questions. ठीक है, combination वाले capacitors के questions मैं बताऊंगा। आप इस समय questions करेंगे number 2.12 से चलेंगे and 2.20 तक के questions करेंगे। ये जो questions मिलेंगे बच्चों, ये electric potential energy पर based, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। फिर आप क्वेश्चन नंबर जाएंगे 2.22 आप मेरे लिए छोड़ दीजिएगा, 2.22 देन एंड 2.23, ये कैपेसिटर बेस्ड क्वेश्चन है। कैपेसिटर बेस्ड, इज दिस क्लियर? एनी डाउट? यस। तो दिस टाइम यू कैन डू दिस मच। 12th B वाले क्या करेंगे, बायोलॉजी